अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो को देखने से पहले सब्सक्राइब लाज़मी कर दीजिएगा। तो आज मैं बात करने लगी हूँ कफ ड्रॉप्स के बारे में। बेसिकली ये कोफर्ब कफ ड्रॉप्स हैं जो कि ब्रोंकोडायलेटर के तौर पर काम करते हैं। एक्चुअली ये कफ सप्रेसेंट है जो आपकी खांसी को रोकता है और म्यूकोलाइटिक मतलब जो म्यूकस है उसको जो है ख़त्म करता है, और जितने भी एक्सपेक्टोरेंट और स्पैस्मोलाइटिक एजेंट्स होते हैं उनको एज अ सप्रेसर के तौर पर काम करता है। कोफर्ब कफ जो है ड्रॉप्स ये सारे प्रोवाइड करते हैं रिलीफ़ इन केस ऑफ चेस्ट कंजेशन। अगर आपके चेस्ट में कंजेशन भी हो गई है तो उसमें रिलीफ़ जो है प्रोवाइड करता है। आपके म्यूकस मेम्ब्रेन को सूदनेस प्रोवाइड करेगा। ब्रोंकियल वॉल्स को जो म्यूकस मेम्ब्रेन है सूदिंग अफेक्ट देगा, और नॉर्मल ब्रीदिंग इससे जो है आप कर सकेंगे। इसकी वजह से कफ अक्सर हम करते हैं जब, तो हमें सांस नहीं सही तरह आ रहा होता, तो उससे आपकी जो ब्रीदिंग प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाएगी। और इट ऑल्सो एक्ट एज एन एंटी-ट्यूसिव एंड हैज़ अ सूदिंग इफ़ेक्ट इन केस ऑफ सोर थ्रोट, कि अगर आपका गला ख़राब है या गले में दर्द है तो ये उसको भी मतलब हल करता है। बेसिकली ये लिक्विड फॉर्म में होता है, तो अगर हम इसके बेनिफिट्स की तरफ चलें तो ये एक्टिव ब्रोंकोडायलेटर है, कफ सप्रेसेंट है, प्रोवाइड्स इमीडिएट रिलीफ इन केस ऑफ चेस्ट कंजेशन। एज आई रिपीटेड कि चेस्ट कंजेशन में हेल्प करता है उसकी, और रिस्टोरिंग नॉर्मल ब्रीदिंग होगी, नॉर्मल ब्रीथ आप कर सकते हैं, और सूदिंग अफेक्ट देता है। अगर आपका